बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है सुजुकी मेरान 2002 मॉडल 796 सीसी। दोस्तों, इस गाड़ी में ये मसला है कि गाड़ी इन्होंने सर्विस करवाई है, लेकिन उसके बाद ये स्टार्टिंग नहीं दे रही। तो दोस्तों, आज क्या क्या चीज़ें चेक करेंगे, किस चीज़ में ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों, आज मेरा टॉपिक इस पर है। वीडियो को एंड तक देखना है ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। जी दोस्तों, सल्फ लगाओ गाड़ी को। लगाओ। ये गाड़ी दोस्तों साथ बैक लगा रही है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो किस चीज़ में प्रॉब्लम होता है और इसकी क्या क्या चीज़ें चेक करें जब आप गाड़ी सर्विस करें। तो उसके बाद दोस्तों इसका कप अच्छी तरह दोस्तों साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद जब भी कोई भी पेट्रोल गाड़ी दोस्तों अगर स्टार्टिंग में प्रॉब्लम दे तो इसमें आपने इसका कैप और इसकी वायर उतार के इसका क्लीन करनी है, या आप एयर भी लगा सकते हैं। तो अगर एयर नहीं है तो आप लेटर की मदद से इसको गर्म भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है। अगर दोस्तों ये चीज़ें साफ़ करने के बाद गाड़ी आपकी स्टार्ट ना हो तो फिर इसकी क्या चीज़ चेक करेंगे। उसके बाद दोस्तों इसकी एक एक वायर उतारेंगे। उतारने के बाद इसका आपने प्लग खोलने हैं, क्योंकि प्लग में बाज़ दफ़ा अंदर आप जब पानी लगाते हैं तो अंदर से इसकी सिम चली जाती है, जिसकी वजह से अंदर से करंट, जब बाहर से करंट ठीक जा रहा है लेकिन अंदर से प्लग स्पार्क गैस को जलाते नहीं है, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम करती है। तो प्लग जब गाड़ी भी दोस्तों अगर स्टार्टिंग में ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही हो तो इसके प्लग आपने लाजमी खोल के साफ़ करने हैं। तो दोस्तों इसके प्लग साफ़ करेंगे, साथ ये ठोस ठोस की आवाज़ें निकाल रही है, बैक लगा रही है। ये हमने पूरी कंप्लीट तारें निकाल दी हैं। तो उसके बाद दोस्तों इसके प्लग खोलेंगे। प्लग खोल के इसमें चेक करेंगे, क्योंकि ये स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा मसला दे रही है। तो अगर दोस्तों स्टार्ट ना हो रही हो तो इसके प्लग लाजमी आपने खोल के इसको गर्म करके फिर आपने इसके प्लग लगाने हैं। प्लग खोल के दोस्तों चेक करते हैं किस चीज़ में ये प्रॉब्लम है। दोस्तों ये प्लग ओपन किए हैं, ये आप देख सकते हैं। ये देखें, इनमें पानी आया हुआ है। तो अगर ज़्यादा आप सर्विस कराएं, सर्विस के बाद स्टार्टिंग में प्रॉब्लम दे तो ये देखें बाहर से करंट सही आ रहा है लेकिन ठोस ठोस की आवाज़ें भी निकाल रही है। तो ये प्लग में मसला आ जाता है, क्योंकि इसमें अंदर पानी की सिम आ जाती है, तो जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम देती है। तो इसको दोस्तों अच्छी तरह आपने लेटर की मदद से इसको अच्छी तरह गर्म करना है। गर्म करके आपने इसको दोबारा प्लग लगा के गाड़ी में फिट करने हैं। उसके बाद गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। इस चीज़ में प्रॉब्लम प्लग खोलने बहुत लाजमी होते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर प्लग आप खोलेंगे नहीं तो ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। कैप खुश करने के बाद अगर आपकी गाड़ी फिर भी स्टार्ट नहीं हो रही थी, आपने प्लग लाजमी खोलने हैं इसके। दोस्तों प्लग को सही तरह खुश करके प्लग लगा के फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये प्लग आपने खुश करके लगा दिए हैं। उसके बाद कैप को आराम से आपने फिट करना है। इसका फायरिंग आर्डर दोस्तों 132 होता है। सबसे पहले 1 नंबर यहाँ से शुरू होती है, 1 नंबर। उसके बाद 3 नंबर पीछे और 2 नंबर ये साथ में है। तो दोस्तों इसकी वायरिंग फिट करते हैं, तार फिट करते हैं। उसके बाद इसको गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों ये प्लग वायर हमने फिट कर दी है। पहले 1 नंबर, उसके बाद 3 नंबर, 3 नंबर के बाद 2 नंबर। तो उसके बाद दोस्तों ये चीज़ फिट करने का था, ये भी खुश कर दिया है। और वायर भी इसकी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम दे रही थी, तो ज़्यादा इसका प्लग का मसला था। तो गाड़ी स्टार्ट करो। ये देखें दोस्तों, ये गाड़ी हमारी बिल्कुल एक स्लो पर स्टार्ट हो गई है। बंद करके दोबारा लगाओ। ये देखें दोस्तों, अगर आप भी घर में गाड़ी वॉश करते हैं, इंजन वॉश करते हैं, तो इसका इस तरह का प्रॉब्लम आपके साथ भी अगर हो जाए, तो अगर स्टार्टिंग में ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही हो तो आप इन्हें इसकी प्लग खोल के इसको गर्म करके लगा देने हैं। तो दोस्तों इस तरह आपको हर टॉपिक पर वीडियो मिलती रहेंगी। लाइक और शेयर लाजमी करना है और कमेंट में बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।